हेलो दोस्तों, वीडियो लास्ट तक देखो, बहुत ही मज़ेदार है। बारिश में ये भीग क्या है। ओ भाई, छाता भी रखा हुआ था लेकिन छाता ढक के नहीं आया। क्यों? देखो, ठीक क्या भाई बता दिया। वाह क्या बात। अब ये क्या छत पे फिर बारिश में ऐसे ही जा रहा है। ओ भाई साहब, ये पागल है। अब ये क्या करेगा, लेकिन जा रहा है। ओहो, बारिश में ऐसे मज़ा ही आता होगा जाने में।